फ्रेंड्स, टीएसबी टेक्निकल यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं आपका एक और बार। आज की न्यू वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस छोटे से बोर्ड पे हमारी आज की वीडियो होने वाली है। आपको इस छोटे से बोर्ड का फुल रिव्यू देने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक वॉच करें। अगर चैनल पे न्यू आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे कि मेरी कोई भी न्यू वीडियो आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। तो चलिएगा, इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, इस बोर्ड की बात करें तो एक स्टीरियो एम्पलीफायर बोर्ड है जो कि 4110 D2 IC में हमें दिया जाता है। इसकी क्वालिटी जो है एकदम गुड क्वालिटी दी जाती है कंपनी की तरफ से। आप देख सकते हैं जो 4110 IC है हमारी, उस पर एक हीट सिंक दी गई है ब्लू कलर की, जो कि हीट को ऑब्जर्व करने के लिए दी जाती हैं। एंड इसमें इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर भी दिए जाते हैं। अदर बोर्ड की बात करें तो उसमें हमारा सिंपल वो बोर्ड होता है, उसमें कोई हीट सिंक और इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर भी नहीं दिए जाते हैं फ्रेंड्स इस IC। तो फ्रेंड्स, इस बोर्ड को पावर देने के लिए मैं 12 वोल्ट की पावर सप्लाई यूज़ कर रहा हूँ, जो कि 12 वोल्ट 5 एम्पेयर की पावर सप्लाई है। तो इसको कनेक्ट कर देता हूँ मैं पहले इसमें। तो फ्रेंड्स, पावर सप्लाई के कनेक्शन मैंने बोर्ड में कर दिए हैं। आप देख सकते हैं पावर सप्लाई के कनेक्शन हमें कुछ इस प्रकार करने हैं। प्लस वाला वायर हमें बोर्ड के प्लस में ही लगाना है और माइनस वाला माइनस में ही लगाना है पावर सप्लाई की। 5 एम्पेयर की पावर सप्लाई यूज़ कर रहा हूँ इसमें। तो यहाँ पर मैंने ब्लूटूथ BT कार्ड के भी कनेक्शन कर लिए हैं। इनपुट कनेक्शन हमें कुछ इस प्रकार करना है। लेफ़्ट राइट चैनल और ग्राउंड के वायर ग्राउंड में ही लगाना है। एंड यहाँ पे 5 वोल्ट के कनेक्शन कर दूँगा मैं भी। एंड इसमें जो स्पीकर यूज़ कर रहा हूँ मैं 8 ओम के स्पीकर कार स्पीकर यूज़ कर रहा हूँ। चलिए इसे कनेक्ट कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने स्पीकर भी कनेक्ट कर लिए हैं। आप देख सकते हैं ये कार के स्पीकर हैं, जो कि 8 ओम और 8 ओम के स्पीकर यहाँ पे कनेक्ट किए मैंने इस पोर्ट से। चलिए अब इसका एक साउंड टेस्ट करते हैं। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. All my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. एडवांटेज भी हैं और कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। मैं आपको बता दूं, एडवांटेज ये है कि इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो एकदम क्लियर साउंड है इस बोर्ड की। और जो इसमें हीटिंग इशू है, बिल्कुल हीट नहीं हो रहा है बोर्ड। एंड जो इसका डिसएडवांटेज है वो हल्की सी हमिंग है, वो वोल्टेज के हिसाब से हमिंग आ रही है। अगर आप 8 ओम के लोड पे 16 वोल्ट के देंगे तो कोई हमिंग नहीं आएगी इसमें। एंड जो बोर्ड के बारे में बताऊं तो एकदम बेस्ट बोर्ड है। आप इससे ब्लूटूथ स्पीकर आराम से बना सकते हैं, या कोई बूम बॉक्स बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं इजीली। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी आपको? वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करें। चैनल पे न्यू आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और चैनल को सपोर्ट करें, ताकि मैं आपके लिए डेली न्यू वीडियो लाता रहूँ। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।